टाइपिंग टेस्ट पर वीडियो में आपका स्वागत है। नमस्ते, मेरा नाम निशा है और मैं इस वीडियो में आपकी मार्गदर्शक बनूंगी। मैं यहां आपको टाइपिंग टेस्ट के दौरान किए जाने वाले चरणों की बेहतर समझ देने के लिए हूं। आइए हम अपनी यात्रा शुरू करें। सबसे पहले आइए टाइपिंग टेस्ट का अवलोकन देखें। टाइपिंग टेस्ट उम्मीदवारों की टाइपिंग गति और सटीकता की जांच करता है। टाइपिंग टेस्ट के लिए उम्मीदवार की स्क्रीन पर एक बॉक्स में गद्यांश प्रदर्शित किया जाएगा। उम्मीदवार को प्रदर्शित पाठ के नीचे उपलब्ध खाली बॉक्स में कीबोर्ड का उपयोग करके प्रदर्शित पाठ टाइप करना होगा। प्रदर्शित पाठ में जो शब्द टाइप किया जा रहा है, उसे हाईलाइट किया गया है। इससे उम्मीदवार को उन शब्दों पर नजर रखने में मदद मिलेगी जो वे टाइप कर रहे हैं। दाईं ओर उम्मीदवार के लिए टाइपिंग टेस्ट से संबंधित निम्नलिखित डेटा प्रदर्शित किया जाएगा। कीस्ट्रोक्स गिनती, त्रुटि गणना, बैकस्पेस गिनती, कुल शब्द गणना, टाइप की गई शब्द गणना, लंबित शब्द गणना। टाइपिंग टेस्ट के लिए स्क्रीन पर लॉग इन करते समय उम्मीदवार की यूजर आईडी लॉगिन पेज पर स्वतः भर जाती है। सिस्टम में लॉगिन करने के लिए उम्मीदवार को पासवर्ड दर्ज करना होगा और साइन इन पर क्लिक करना होगा। लॉगिन करने के बाद उम्मीदवार टाइपिंग टेस्ट परीक्षा के लिए विस्तृत निर्देश देख सकेंगे। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे परीक्षा विशिष्ट निर्देशों को ध्यान से पढ़ें और फिर नेक्स्ट बटन पर क्लिक करें। उम्मीदवार को घोषणा पढ़ने के बाद चेक बॉक्स का चयन करना होगा जो आई एम रेडी टू बिगिन बटन को सक्षम करेगा। अब आइए उम्मीदवारों के लिए टाइपिंग टेस्ट देखें। एक बार टाइपिंग टेस्ट शुरू होने पर उम्मीदवार स्क्रीन पर निम्नानुसार दो टैब देख सकेंगे। डमी टाइपिंग टेस्ट, वास्तविक टाइपिंग टेस्ट। यहाँ टाइपिंग टेस्ट का द्विभाजन है। डमी टाइपिंग 5 मिनट, कीबोर्ड संबंधी समस्याओं यदि कोई हो को हल करने के लिए ब्रेक 15 मिनट, वास्तविक टाइपिंग 10 मिनट। डमी टाइपिंग के दौरान उम्मीदवारों को यह जांचने के लिए स्क्रीन पर प्रदर्शित टेक्स्ट टाइप करना होगा कि कीबोर्ड की सभी कुंजियां ठीक से काम कर रही हैं या नहीं। किसी भी कीबोर्ड समस्या के मामले में उम्मीदवारों को कीबोर्ड समस्याओं को हल करने के लिए ब्रेक टाइम के दौरान नजदीकी निरीक्षक को इसकी सूचना देनी होगी। वास्तविक टाइपिंग टेस्ट के दौरान उम्मीदवार को कीबोर्ड का उपयोग करके प्रदर्शित टेक्स्ट टाइप करना होगा। स्क्रीन पर एक खाली बॉक्स में यहाँ टाइपिंग टेस्ट के लिए उम्मीदवार की स्क्रीन का स्क्रीनशॉट है। टाइपिंग टेस्ट में अप्रतिबंधित टाइपिंग होगी जिसमें उम्मीदवारों को टाइपिंग टेस्ट में आगे बढ़ने की अनुमति होगी, भले ही सामग्री गलत तरीके से टाइप की गई हो। टेक्स्ट बॉक्स में प्रदर्शित मूल पाठ अप्रतिबंधित टाइपिंग में इस प्रकार होगा। गलत टेक्स्ट को लाल रंग में हाईलाइट किया जाएगा। सही टेक्स्ट को हरे रंग में हाईलाइट किया जाएगा। यदि किसी उम्मीदवारों का सिस्टम वास्तविक टाइपिंग टेस्ट के दौरान लॉक हो जाता है, सिस्टम को पुनरारंभ करने के बाद वही मार्क फिर से प्रदर्शित किया जाएगा। उम्मीदवारों को पूरा अनुच्छेद दोबारा टाइप करना होगा। वास्तविक टाइपिंग टेस्ट के लिए पूर्ण परीक्षा अवधि। आपको सफलता मिले। धन्यवाद और जय हिंद।